छाह के छंद। बुझ गई हैं रश्मियाँ अवसाद बन घन छा गए हैं। बुझ गई हैं रश्मियाँ अवसाद बन घन छा गए हैं। खुल गए हैं अलक दिशि के फूल सब कुमला गए हैं। मिट गया वरदान नभ का सो गए अरमान दिन के। वीचियों में आज किन के विकल प्राण समा गए हैं। तिमिर से होकर पराजित सांझ बिखरी रजकनों में। गिर गया तूणीर सारे किरण बाण बिला गए हैं। उर्मिला की गोद में चुप सो रही है मीन रानी। वारिजों के नयन किसकी बाट में पथरा गए हैं। इस मृदुल वातास में ये डालियां लहरा रही हैं। इस मृदुल वातास में ये डालियां लहरा रही हैं। सूर्य के कर इन्हें केसर से इन्हें नहला गए हैं। सूर्य के कर आज केसर से इन्हें नहला गए हैं। खग कुमारी का हृदय उल्लास से है उमग आता। सुबह के बिछुड़े विहग फिर लौट कर घर आ गए हैं। झुक गई हैं किस प्रणय के भार से नीरव लताएं। किस हृदय का प्यार पागल ये सितारे पा गए हैं। पुलक में भर अनुसरण को खोजता पग ध्वनि किसी की। पुलक में भर अनुसरण को खोजता पग ध्वनि किसी की। दो अपरिचित दृग छलक कर मुझे पार बुला गए हैं। बुझ गई हैं रश्मियाँ अवसाद बन घन छा गए हैं। खंडहर। यह जगती के अविचल नियमों की धुंधली विक्षिप्त निशानी। यह जगती के अविचल नियमों की धुंधली विक्षिप्त निशानी। यह सिरजन की अंतिम रेखा। यह विनाश की करुण कहानी। कुटिल काल की क्रूर दृष्टि। यह निठुर नियति की यह नादानी। इसमें आकर ही सूखा है जीवन की ममता का पानी। ओ जगती के कलाकार लो देख यही क्या कला तुम्हारी। किस अदृश्य में लीन हुई है आज अरे सुंदरता सारी। तुमने अपने कुशल करों से एक रम्य प्रासाद बनाया। किंतु काल को उसे चूर कर भग्न शेष ही करना भाया। कभी रेशमी अंचल इसकी छाया में लहराए होंगे। कभी यहाँ वीणा के स्वर ने मीठे गाने गाए होंगे। कभी यहाँ आंगन में अनगिन नूपुर रुनझुन करते होंगे। उन गानों की कड़ियों को इसके कन कन में भरते होंगे। कभी किसी के मृदुल पदों की ध्वनि से यह जग उठता होगा। कभी यहाँ का कोना कोना सुषमा से रंग उठता होगा। कभी झरोखों पर अंबर की दमक उठी होंगी दामिनियाँ। कभी कक्ष में छलक छलक कर बरस पड़ी होंगी कामिनियाँ। ज्योत्सना के मिस इस पर शशि ने
अपना प्यार लुटाया होगा। संध्या ने मुस्का कर इसको हीरक हार पिन्हाया होगा। कभी यहाँ पर उल्लासों का स्रोत फूट कर बहता होगा। राजकुमारी की किलकन से जो इठलाता रहता होगा। आज सभी वह किंतु स्वप्न बन गया। सत्य के इन रजकन में सिर धुनती है सुषमा अपने बाल बिखेरे इस निर्जन में। इसके शव में रक्त भर चुकी है रंगिनी उषा की रोली। बना चुकी है राख इसे उस महाकाल की भीषण होली। प्रिय की उत्सुक बाट देखती खड़ी रही होगी वह बाला रख जिस पर अपना कोमल कर वलय युक्त मणि मुद्रा वाला। वही स्तंभ यह आज पड़ा है धूल धूसरित हाथ पसारे। किन आकुल पूर्व स्मृतियों के चित्र खींचता है मन मारे। आज धतूरे का यह पौधा इधर मुस्कुराता है देखो। उधर चील का एक घोंसला झांकी दिखलाता है देखो। चली गई जाने कब उड़कर मधु की रानी कोयल भोली। आज यहाँ सुन पड़ती केवल उस विष खपुरे की ही बोली। कितना कटु इतिहास बनाती इसकी ये फूटी दीवारें। सर्वनाश का अट्टहास सा करती हैं ये भग्न दरारें। इसकी ईंट ईंट से लिपटी मानो कोई व्यथा छिपी है। इसके अणु अणु में जगती के आदि अंत की कथा छिपी है। गा उठी तुम। प्रणय कंपन सी हृदय में आज सहसा छा उठी तुम। गा उठी तुम। प्रणय कंपन सी हृदय में आज सहसा छा उठी तुम। गा उठी तुम। मांगता था यह भिखारी वह विमल आभा तुम्हारी। मांगता था यह भिखारी वह विमल आभा तुम्हारी। छवि कुमारी स्वरों की माला मुझे पहना उठी तुम। गा उठी तुम। तनिक भी बोली न डोली बात भी जी की न खोली। तनिक भी बोली न डोली बात भी जी की न खोली। मैं पसारे रहा झोली नयन की मुस्का उठी तुम। गा उठी तुम। विरस सूखा प्राण मधुबन विफल जीवन विकल तन मन। विरस सूखा प्राण मधुबन विफल जीवन विकल तन मन। सुमुखी सरस फुहार सी रसधार सी लहरा उठी तुम। गा उठी तुम। प्रणय कंपन सी हृदय में आज सहसा छा उठी तुम। गा उठी तुम। विश्लेषण। जीवन का कोमल प्रथम चरण हो गया शेष। जीवन का कोमल प्रथम चरण हो गया शेष। तुम लांघ न पाई युग युग की सौमित्र रेख। तुम बांध न पाई शब्दों में वह समावेश। तुम पर अब तो उन बातों का है व्यर्थ लेख। मिट गया तरंगा कुल प्रमाद। जब तब मन में आता है उभर उभर वह स्वर किस पुलकन में। तुमने न वाक्य वह पूर्ण किया
मैं संकोची करता ही रहा द्विधा, तुमने मुझको समझा निष्क्रिय अबोध। सच बतलाओ क्या थी सोची यह बात कभी भी, मेरे जी में था झंझा। पर नहीं तुम्हारा इसमें है बिल्कुल न दोष, मैं ही तो बन न सका यथार्थ में राजकुमार। तुम स्वयंवरा बन कर आई सज्जित प्रदोष। पर नहीं तुम्हारा इसमें है बिल्कुल न दोष, मैं ही तो बन न सका यथार्थ में राजकुमार। तुम स्वयंवरा बन कर आई लज्जित प्रदोष सज्जित संध्यासी। दिशा दिशा में फैला कर अपनी अलकों का मोह जाल, अंबुज प्रवाल से राते अधरों पर कोरा विस्मय विकास। अंबुज प्रवाल से राते अधरों पर कोरा विस्मय विकास। मदमाते नयनों में धुंधला गोधूलिलास, ज्योत्स्ना विमुग्ध नक्षत्र देख कर विनत भाल। मैं बढ़ा किंतु संकोचवती, मैं बढ़ा किंतु री लजवंती। तुम छुई मुई सी सिमट गईं जब अपनी आंखें चार हुई। मैं आज मानता हूँ मुझसे हो गई भूल, मैं आज मानता हूँ मुझसे हो गई भूल। मैं उस लज्जा को समझ न पाया ठीक ठीक, मैं बाट देखता आवाहन की रहा कूल पर ही। आगे डग दे न सका स्मृति के प्रतीक की जो न दिखाई दिया। जान पाया मैं कब तेरे अंतरतम का रहस्य, अपने ही मन की उथल पुथल में व्यस्त रहा। लगता था अब कुछ कहने ही वाले हैं तेरे नमित नयन पल फैला कर। कुछ क्षण बीते लेकिन विस्मय तुम मुड़ी और हो गई तिमिर में लय असमय। मैं क्या जानूं तुम अबला थी या थी कठोर, मैं क्या जानूं तुम अबला थी या थी कठोर। मैं झांक न पाया वापी की गहराई तक, पर अंचल की तो कौन कहे। दृष्टि का छोर भी आ न सका मेरे कर में, बस मैं अपलक देखता रहा तुमको विदुषी। तुम भी निर्मम सी मौन दूर ही रही, और अंतर का तम भीगा हिम से। हम दोनों ने ही प्रकृत काम को गोपन रखा देकर झूठे बड़े नाम। हम दोनों ने ही प्रकृत काम को गोपन रखा देकर झूठे बड़े नाम। अंत तक न हमने कभी किया जी का विनिमय, भय लज्जा की बलिवेदी पर चढ़ गया प्रणय। फूटा प्रभात, फूटा प्रभात फूटा विहान, फूटा प्रभात फूटा विहान। बह चले रश्मि के प्राण, विहग के गान मधुर निर्झर के स्वर झर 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 झर। फूटा प्रभात फूटा विहान, बह चले रश्मि के प्राण, विहग के गान मधुर निर्झर के स्वर झर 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 झर। प्राची का यह अरुणाभ क्षितिज, प्राची का यह अरुणाभ क्षितिज, मानो अंबर की सरसी में फूला कोई रक्तिम गुलाब रक्तिम सरसिज। प्राची का यह अरुणाभ क्षितिज, मानो अंबर की सरसी में फूला कोई रक्तिम गुलाब रक्तिम सरसिज। धीरे धीरे लो फैल चली आलोक रेख, धुल गया तिमिर बह गई निशा। चहुं ओर देख घुल रही विभा विमलाभ कांति, अब दिशा दिशा सस्मित विस्मित खुल गए द्वार हंस रही उषा। खुल गए द्वार दृग खुले कंठ, खुल गए मुकुल, खुल गए द्वार दृग खुले कंठ, खुल गए मुकुल। शतदल के शीतल कोशों से निकला मधुकर गुंजार लिए, खुल गए बंध छवि के बंधन। जागो जगती के सुप्त बाल, पलकों की पंखुरियां खोलो, खोलो मधुकर के अलस बंध।
जागो जगती के सुप्त बाल, पलकों की पंखुरियां खोलो, खोलो मधुकर के अलस बंध, दृगभर समेट तो लो यह श्री यह कांति, बही आती दिगंत से यह छवि की सरिता, अमंद झर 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 झर। फूटा प्रभात फूटा विहान, छूटे दिन कर केशर, ज्यों छवि के वन्यवाण। फूटा प्रभात फूटा विहान, छूटे दिन कर केशर, ज्यों छवि के वन्यवाण। केशर फूलों के प्रखर बाण, आलोकित जिनसे धरा, प्रस्फुटित पुष्पों के प्रज्वलित दीप, लौ भरे सीप। फूटी किरणें ज्यों वन्यवाण ज्यों ज्योतिशल्य, फूटी किरणें ज्यों वन्यवाण ज्यों ज्योतिशल्य। तरुवन में जिनसे लगी आग, लहरों के गीले गाल, चमकते ज्यों प्रवाल अनुराग लाल। झंझावात आता है, झंझावात आता है, प्रलय के मेघ लाता है। अंधेरा गुप्त चारों ओर, घन घन छा रहा बेछोर। कड़क से दहल जाएगी अभी आकाश की छाती, बड़ी बौछार आएगी कि धरती डूब जाएगी। समंदर में समाएंगे किनारे टूट कर सारे, समंदर में समाएंगे किनारे टूट कर सारे। नहीं फिर टिमटिमाएंगे दबी उपचेतना के ये मरण व्याकुल मलिन तारे। समय की धुक धुकी अब बंद होगी, अंध होंगी ज्ञान की आँखें। समय की धुक धुकी अब बंद होगी, अंध होंगी ज्ञान की आँखें। यही पल है यही है वो चरम क्षण, लो सृजन के अंत ने बढ़कर पसारी हैं विकल बाहें। अंतर्वासिनी मेरी अरीशम पे, न देखो नैन कोरों से कि झंझावात आता है। धरा के वक्ष पर उभरे उरोजों से पहाड़ों को मसलता कड़कड़ाता है। कि रोमों से खड़े तरुवृंद को झकझोरता वह चीर जाता है। कि झरनों की कि नदियों की शिराओं उपशिराओं में लहू की तप्त लपटों सा प्रखर उद्दंड ज्वाला के विशिख सा सनसनाता है। न देखो नैन कोरों से कि अब भूकंप आएगा, गगन के तड़ित कंपित वक्ष में पृथ्वी समाएगी। न देखो नैन कोरों से कि अब भूकंप आएगा, गगन के तड़ित कंपित वक्ष में पृथ्वी समाएगी। कि तम की इन भुजाओं में किरण यह डूब जाएगी। कि उठेगी लपट ज्वालामुखी अब फूट निकलेगा। सृजन के अंत के फल में प्रलय के जोश में मदहोश, बर्बर मूल आदिम शक्ति तत्वों में ठना संघर्ष यह दुर्धर्ष। न देखो नैन कोरों से, न देखो नैन कोरों से, अनावृत सत्य का तूफान आता है। तरंगों के चरण थामे गगन की देह ढलती है। तरंगों के चरण थामे गगन की देह ढलती है। तड़ित की पसलियों में पिस धरित्री टूट गलती है। दिशा के अलक सागर में भुजंगों से तड़पते हैं। कि तम का दैत्य चढ़ बैठा सृजन के अंत के पल में झुकी आलोक माला पर। न देखो नैन कोरों से, गिरा दो पलक का पर्दा। कि मुँह दो कान हो सुनसान, दरवाजे करो सब बंद सपनों की अटारी के। कि बाहर गरजता तूफान आता है। मिटा दो चेतना जग की, कि ढीले छोड़ तो तन मन। झुका दो शीश मस्तक गाड़ दो चुपचाप ओशम पे। कि यह पल बीत जाने दो। मुक्ति ही प्रमाण है। मैंने फूल को सराहा, देखो कितना सुंदर है, हंसता है। तुमने उसे तोड़ा और जूड़े में खोस लिया। मैंने बौर को सराहा, देखो कैसी मीठी गंध है। तुमने उसे पीसा और चटनी बना डाली। मैंने कोयल को सराहा, देखो कैसा मीठा गाती है। तुमने उसे पकड़ा और पिंजड़े में डाल दिया। एक युग पहले की बातें ये आज याद आती नहीं क्या तुम्हें?
क्या तुम्हारे बुझे मन हत प्राण का है यही भेद नहीं? हंसी गंध गीत जो तुम्हारे थे वे किसी ने तोड़ लिए, पीस दिए, कैद किए। मुक्त करो, मुक्त रहो, मुक्त करो, मुक्त रहो। जन्म भर की यह यातना भी इस ज्ञान के समक्ष तुच्छ है। हंसी फूल में नहीं, गंध बौर में नहीं, गीत कंठ में नहीं। हंसी गंध गीत सब मुक्ति में है। मुक्ति ही सौंदर्य का अंतिम प्रमाण है। परिणति। उस दिन भी ऐसी ही रात थी, ऐसी ही चांदनी थी। उस दिन भी ऐसे ही अकस्मात हम तुम मिल गए थे। उस दिन भी इसी पार्क की इसी बेंच पर बैठकर हमने घंटों बातें की थीं, घर की, बाहर की, दुनिया भर की। पर एक बात हम ओठों पर न ला पाए थे, जिसे हम दोनों मन ही मन माला की तरह फेरते रहे थे। आज भी वैसी ही रात है, वैसी ही चांदनी है। आज भी वैसे ही अकस्मात हम तुम मिल गए हैं। आज भी उसी पार्क की उसी बेंच पर बैठकर हमने घंटों बातें की हैं, घर की, बाहर की, दुनिया भर की। पर एक बात हम ओठों पर नहीं ला पाए हैं, जिसे हम दोनों मन ही मन माला की तरह फेरते रहे हैं। वही रात है, वही चांदनी है, वही वंचना की भूल भुलैया है। पर इस एक समानता को छोड़कर देखो तो आज हम कितने असमान हो गए हैं। पर नहीं, अभी एक समानता और भी है। आज हम दोनों जाने की जल्दी में हैं। तुम्हारा बच्चा रो रहा होगा, मेरी सिगरेटें खत्म हो चुकी हैं। नहीं नहीं नहीं, मेरे प्राणों में अनुक्षण गूंजा करते हैं ये जो चरण विराट के। प्रतिपल समीप से समीपतर एक दिन ये चाहे बन जाएं मेरे विकराल काल। मेरी परिणति ये नहीं है। खंड खंड मिलाकर वह महादर्पण भी चाहे फिर जुड़ जाए मेरी लघुलीक, किंतु मिट नहीं पाएगी। और वह दर्पण भी उस दिन होगा बस संग्रह भर छोटी छोटी अपने में पूर्ण प्रतिच्छवियों का। उसमें जगेगा नहीं कोई एक महाकाय प्रतिबिंब, लीकें सब लीक लील कर। मुझ में विराट हुआ खंडित, यह सच भी हो तो रहे। खंडित है जो वह विराट है, मैं तो संपूर्ण हूँ, अखंड हूँ। असाध्य वीणा। आ गए प्रियंबद केश कंबली गुफा गेह। आ गए प्रियंबद केश कंबली गुफा गेह। राजा ने आसन दिया, कहा कृतकृत्य हुआ मैं तात, पधारे आप। भरोसा है अब मुझको, साध आज मेरे जीवन की पूरी होगी। लघु संकेत समझ राजा का गण दौड़े, लाए असाध्य वीणा। साधक के आगे रख उसको हट गए। सभा की उत्सुक आंखें एक बार वीणा को लख टिक गईं प्रियंबद के चेहरे पर। यह वीणा उत्तराखंड के गिरि प्रांतर से घने वनों में जहां तपस्या करते हैं व्रतचारी, बहुत समय पहले आई थी। पूरा तो इतिहास न जान सके हम, किंतु सुना है वज्र कीर्ति ने मंत्रपूत जिस अति प्राचीन किरीटी तरु से इसे गढ़ा था, उसके कानों में हिम शिखर रहस्य कहा करते थे अपने। कंधों पर बादल सोते थे, उसकी करिशुंडों सी डालें हिम वर्षा से पूरे वन यूथों का कर लेती थीं परित्राण। कोटर में भालू बसते थे, केहरी उसके वलकल से कंधे खुजलाने आते थे। और सुना है जड़ उसकी जा पहुंची थी पाताल लोक। उसकी गंध प्रवण शीतलता से फणटिका नाग वासुकी सोता था। उसी किरीटी तरु से वज्र कीर्ति ने सारा जीवन इसे गढ़ा।
हठ साधना यही थी उस साधक की, वीणा पूरी हुई साथ साधना, साथ ही जीवन लीला। राजा रुके, सांस लंबी लेकर फिर बोले, मेरे हार गए सब जाने माने कलावंत, सबकी विद्या हो गई अकारथ दर्प चूर, कोई ज्ञानी गुणी आज तक इसे न साध सका। अब यह असाध्य वीणा ही ख्यात हो गई। पर मेरा अब भी है विश्वास, कृच्छ तप वज्र कीर्ति का व्यर्थ नहीं था। वीणा बोलेगी अवश्य, पर तभी इसे जब सच्चा स्वर सिद्ध गोद में लेगा। तात प्रियंवद लो, यह सम्मुख रही तुम्हारे वज्र कीर्ति की वीणा, यह मैं, यह रानी, भरी सभा यह, सब उदग्र पर युत्सुक, जनमात्र प्रतीक्षमाण। केश कंबली गुफा गेह ने खोला कंबल, धरती पर चुपचाप बिछाया, वीणा उस पर रख पलक मूंद कर, प्राण खींच करके प्रणाम, अस्पर्श छुअन से छुए तार। धीरे बोला, राजन, पर मैं तो कलावंत हूँ नहीं, शिष्य साधक हूँ, जीवन के अनकहे सत्य का साक्षी। वज्र कीर्ति प्राचीन किरीटी तरु अभिमंत्रित वीणा, ध्यान मात्र इनका तो गदगद विह्वल कर देने वाला है। चुप हो गया प्रियंवद, सभा भी मौन हो रही। वाद्य उठा, साधक ने गोद रख लिया, धीरे धीरे झुक उस पर, तारों पर मस्तक टेक दिया। सभा चकित थी, अरे प्रियंवद क्या सोता है? केश कंबली अथवा होकर पराभूत झुक गया वाद्य पर, वीणा सचमुच क्या है असाध्य। पर उस स्पंदित सन्नाटे में मौन प्रियंवद साध रहा था वीणा, नहीं स्वयं अपने को शोध रहा था। सघन निबिड़ में वह अपने को सौंप रहा था उसी किरीटी तरु को। कौन प्रियंवद है कि दंभ कर इस अभिमंत्रित कारुवाद्य के सम्मुख आवे? कौन बजावे यह वीणा जो स्वयं एक जीवन भर की साधना रही? भूल गया था केश कंबली राजसभा को, कंबल पर अभिमंत्रित एक अकेलेपन में डूब गया था, जिसमें साक्षी के आगे था जीवित वही किरीटी तरु, जिसकी जड़ वासुकी के फण पर थी आधारित, जिसके कंधों पर बादल सोते थे और कान में जिसके हिमगिरि कहते थे अपने रहस्य। संबोधित कर उस तरु को करता था नीरव एकालाप प्रियंवद। ओ विशाल तरु, शत सहस्र पल्लवन पतझरों ने जिसका नित रूप संवारा, कितनी बरसातों कितने खद्योतों ने आरती उतारी। दिन भौरे कर गए गुंजरित, रातों में झिल्ली ने अनथक मंगल गान सुनाए। सांझ सवेरे अनगिन अनचीन्हे खगकुल की मोद भरी क्रीड़ा का कली डाली डाली को कपा गई। ओ दीर्घकाय, ओ पूरे झारखंड के अग्रज, तात सखा गुरु आश्रय त्राता महच्छाय। ओ व्याकुल मुखरित वन ध्वनियों के वृंदगान के मूर्त रूप, मैं तुझे सुनूं देखूं ध्याऊं अनिमेष, स्तब्ध संयत संयुत निर्वाक। कहाँ साहस पाऊं छू सकूं तुझे, तेरी काया को छेद बांध कर रची गई वीणा को किस स्पर्धा से हाथ करें आघात।
छीनने को तारों से एक चोट में वह संचित संगीत, जिसे रचने में स्वयं न जाने कितनों के स्पंदित प्राण रच गए। नहीं नहीं, वीणा यह मेरी गोद रखी है रहे, किंतु मैं ही तो तेरी गोदी बैठा मोद भरा बालक हूँ। ओ तरुतात संभाल मुझे, मेरी हर किलक पुलक में डूब जाए। मैं सुनूं गुनूं विस्मय से भर आँखूं, तेरे अनुभव का एक एक अंतस्वर। तेरे दोलन की लोरी पर झूमूं मैं तन्मय गातू, तेरी लय पर मेरी सांसें भरें पुरें रीतें विश्रांति पाएं। गातू यह वीणा रखी है तेरा अंग अपंग, किंतु अंगी तू अक्षत आत्मभरित रसविद तू गा। मेरे अंधियारे अंतस में आलोक जगा स्मृतिका श्रुतिका, तू गा तू गा तू गा तू गा। हाँ, मुझे स्मरण है बदली कौंध, पत्तियों पर वर्षा बूंदों की पटपट, घनी रात में महुए का चुपचाप टपकना, चौके खगशावक की चिहुक, शिलाओं को दुलराते वन झरने के द्रुत लहरीले जल का कल निनाद, कोहरे में छन कर आती पर्वती गांव के उत्सव ढोलक की थाप, गडरिये की अनमनी बांसुरी, कठफोड़े का ठेका, फुल सुंघनी की आतुर फुरकन, ओस बूंद की ढरकन इतनी कोमल तरल कि झरते झरते मानो हर सिंगार का फूल बन गई। भरे शरद के ताल, लहरियों की सरसर ध्वनि, कूंजों का क्रेंकार, कांद लंबी टिटिभ की, पंख युक्त सायक सी हंस बलाका, चीड़वनों में गंध अंध उन्मद पतंग की जहां तहां टकराहट, जलप्रपात का प्लुत एक स्वर, झिल्ली दादुर कोकिल चातक की झंकार पुकारों की यति में संस्कृति की साय साय। हाँ, मुझे स्मरण है दूर पहाड़ों से काले मेघों की बाढ़, हाथियों का मानो चिंघाड़ रहा हो यूथ, घर घराहट चढ़ती बहिया की, रेतीले कगार का गिरना छप छड़ाप, झंझा की फुफकार तप्त पेड़ों का अर्रा कर टूट टूट कर गिरना, ओले की कर्री चपत, जमे पाले से तनी कटारी सी सूखी घासों की टूटन, ऐंठी मिट्टी का स्निग्ध घाम में धीरे धीरे रिसना, हिम तुषार के फाहे धरती के घावों को सहलाते चुपचाप, घाटियों में भरती गिरती चट्टानों की गूंज, कांपती मंद्र गूंज अनुगूंज, सांस खोई सी धीरे धीरे नीरव। मुझे स्मरण है हरी तलहटी में छोटे पेड़ों की ओट, ताल पर बंधे समय वन पशुओं की नानाविध आतुर तृप्त पुकारें, गर्जन घुरघुर चीख भूख हुक्का चिचियाहट, कमल कुमुद पत्रों पर चोर पैर द्रुत धावित जलपंछी की चाप, थाप दादुर की चकित छलांगों की, पंथी के घोड़े की टाप अधीर, अचंचल धीर धाप भैंसों के भारी खुर की। मुझे स्मरण है उझक क्षितिज से किरण भोर की पहली जब तकती है ओस बूंद को, उस क्षण की सहसा चौंकी सी सिहरन, और दोपहरी में जब घास फूल अनदेखे खिल जाते हैं, मधुमाखियाँ असंख्य झूमती करती हैं गुंजार,
उस लंबे विल में क्षण का तंद्रालस ठहराव। और सांझ को जब तारों की तरल कपकपी स्पर्शहीन झरती है, मानो नभ में तरल नयन ठिठकी निस्संख्य सवत्सा युवती माताओं के आशीर्वाद उस संधि निमिष की पुलकन लीयमान। मुझे स्मरण है और चित्र प्रत्येक स्तब्ध विजड़ित करता है मुझको। सुनता हूँ मैं पर हर स्वर कंपन लेता है मुझको, मुझसे सोख वायु सा नाद भरा मैं उड़ जाता हूँ। मुझे स्मरण है पर मुझको मैं भूल गया हूँ। सुनता हूँ मैं पर मैं मुझसे परे शब्द में लीयमान। मैं नहीं नहीं मैं कहीं नहीं, ओ रे तरु ओ वन ओ स्वर संभार, नादमय संस्कृति ओ रस प्लावन, मुझे क्षमा कर भूल अकिंचनता को मेरी। मुझे ओट दे ढक ले छाले ओ शरण्य, मेरे गूंगेपन को तेरे स्वर सागर का ज्वार डुबा ले। आ मुझे भुला तू उतर वीण के तारों में, अपने से गा अपने को गा। अपने खगकुल को मुखरित कर, अपनी छाया में पले मृगों की चौकड़ियों को ताल बांध। अपने छाया तप वृष्टि पवन पल्लव कुसुमन की लय पर, अपने जीवन संचय को कर छंद युक्त। अपनी प्रज्ञा को वाणी दे तू गा तू गा, तू सन्निधि पा तू खो, तू आ तू हो, तू गा तू गा। राजा जागे। समाधिस्थ संगीतकार का हाथ उठा था, कांपी थी उंगलियां। अलस अंगड़ाई लेकर मानो जाग उठी थी वीणा, किलक उठे थे स्वर शिशु। नीरव पद रखता जालिक मायावी, सधे करों से धीरे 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 डाल रहा था जाल हेम तारों का। सहसा वीणा झंझना उठी, संगीतकार की आंखों में ठंडी पिघली ज्वाला सी झलक गई। रोमांच एक बिजली सा सबके तन में दौड़ गया। अवतरित हुआ संगीत स्वयंभू, जिसमें सोता है अखंड ब्रह्मा का मौन अशेष प्रभामय। डूब गए सब एक साथ, सब अलग अलग एकाकी पार तिरे। राजा ने अलग सुना, जय देवी यशः काय वरमाल लिए गाती थी मंगल गीत। दुंदुभी दूर कहीं बजती थी। राजमुकुट सहसा हल्का हो आया था, मानो हो फूल सिरिस का। ईर्षा महदाकांक्षा द्वेष चाटुता सभी पुराने लुगड़े से झर गए। निखर आया था जीवन कांचन, धर्म भाव से जिसे निछावर वह कर देगा। रानी ने अलग सुना, छटती बदली में एक कौंध कह गई, तुम्हारे ये मणिमाणिक कंठहार पटवस्त्र मेखला किंकिणी सब अंधकार के कण हैं ये। आलोक एक है प्यार अनन्य, उसी की विद्युल्लता घेरती रहती है रसभार मेघ को। थिरक उसी की छाती पर उसमें छिपकर सो जाती है आश्वस्त सहज विश्वास भरी। रानी उस एक प्यार को साधेगी। सबने भी अलग अलग संगीत सुना। इसको वह कृपा वाक्य था प्रभुओं का, उसको आतंक मुक्ति का आश्वासन। इसको वह भरी तिजोरी में सोने की खनक, उसे बटुली में बहुत दिनों के बाद अन्न की सौंधी खुदबुद। किसी एक को नई वधू की सहमी सी पायल ध्वनि,
किसी दूसरे को शिशु की किलकारी। एक किसी को जाल फंसी मछली की तड़पन, एक अपर को चहक मुक्त नभ में उड़ती चिड़िया की। एक तीसरे को मंडी की ठेलम ठेल, गाहकों की आस्पर्धा भरी बोलियां। चौथे को मंदिर की ताल युक्त घंटा ध्वनि, और पांचवें को लोहे पर सधे हथौड़े की सम चोटें, और छठे को लंगर पर कसमसा रही नौका पर लहरों की अविराम थपक। बटिया पर चमरौंधे की रुधि चाप सातवें के लिए, और आठवें को कुलिया की कटी मेड़ से बहते जल की छुल छुल। इसे गमक नट्टिन की एड़ी के घुंघरू की, उसे युद्ध का ढोल। इसे संझा गोधूली की लघु टुनटुन, उसे प्रलय का डमरुनाद। इसको जीवन की पहली अंगड़ाई, पर उसको महाजृंभ विकराल काल। सब डूबे तिरे झिपे जागे, हो रहे वशंबद स्तब्ध। इयत्ता सबकी अलग अलग जागी, संधीत हुई पा गई विलय। वीणा फिर मूक हो गई। साधु साधु राजा सिंहासन से उतरे, रानी ने अर्पित की सतलड़ी माल। जनता विह्वल कह उठी, धन्य है स्वरजित धन्य धन्य। संगीतकार वीणा को धीरे से नीचे रख ढक, मानो गोदी में सोए शिशु को पालने डालकर मुग्धा मां हट जाए, दीठ से दुलराती उठ खड़ा हुआ। बढ़ते राजा का हाथ उठा करता आवर्जन, बोला, श्रेय नहीं कुछ मेरा, मैं तो डूब गया था स्वयं शून्य में। वीणा के माध्यम से अपने को मैंने सब कुछ को सौंप दिया था। सुना आपने जो, वह मेरा नहीं न वीणा का था, वह तो सब कुछ की तथता थी। महाशून्य वह महामौन, अविभाज्य अनाप्त अद्रवित अप्रमेय, जो शब्दहीन सब में गाता है। नमस्कार कर मुड़ा प्रियंबद केश कंबली, लेकर कंबल गेह गुफा को चला गया। उठ गई सभा, सब अपने अपने काम लगे, युग पलट गया। प्रिय श्रोता, यूं मेरी वाणी भी मौन हुई। मुझे आज हंसना चाहिए। एक दिन मैं राह के किनारे मरा पड़ा पाया जाऊंगा, तब मुड़ मुड़ कर साधिकार लोग पूछेंगे, हमें पहले क्यों नहीं बताया गया कि इसमें जान है। पर तब देर हो चुकी होगी, तब मैं हंस न सकूंगा। इसी बात को लेकर मुझे आज हंसना चाहिए। इतिहास का काम इतने से बन जाएगा कि एक था जो था अब नहीं है, पाया गया। पर मैं जो जिया, जो रोया हंसा, जो मैंने पाया, जो किया, उसका क्या होगा? उसके लिए भी है एक नाम, आया गया। इस नाम को लेकर मुझे आज हंसना चाहिए। मेरे जैसे करोड़ों हैं जिनसे इतिहास का काम इसी तरह चलता है कि थे नहीं हैं। उनका सुख दुख पाना खोना अर्थ नहीं रखता, केवल होना या अंततः न होना। वे नहीं जानते इतिहास या अर्थ, वे हंसते हैं और लेते हैं भगवान का नाम। इस बात को लेकर मुझे आज हंसना चाहिए। इसीलिए तो जिनका इतिहास होता है उनके देवता हंसते हुए नहीं होते, कैसे हंस सकते? और जिनके देवता हंसते हुए होते हैं उनका इतिहास नहीं होता, कैसे हो सकता?
इसी बात को लेकर मुझे आज हंसना चाहिए। हंसती रहने देना। जब आवे दिन तब देह बुझे या टूटे, इन आँखों को हंसती रहने देना। हाथों ने बहुत अनर्थ किए, पग ठौर कुठौर चले, मन के आगे भी खोटे लक्ष्य रहे। वाणी ने जाने अनजाने 100 झूठ कहे, पर आँखों ने हार, दुख, अवसान, मृत्यु का अंधकार भी देखा तो सच सच देखा। इस पार उन्हें जब आवे दिन ले जावे, पर उस पार उन्हें फिर भी आलोक कथा सच्ची कहने देना, अपलक हंसती रहने देना जब आवे दिन। ये मेघ साहसिक सैलानी। ये मेघ साहसिक सैलानी। ये मेघ साहसिक सैलानी। ये तरुण बाष्प से लदे हुए, द्रुत सांसों से लालसा भरे। ये ढीठ समीरण के झोंके, कंटकित हुए रोएं तन के। किन अदृश्य करों से आलोड़ित, स्मृति शेफाली के फूल झरे। झर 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 अप्रतिहत स्वर, जीवन की गति आनी जानी। ये मेघ साहसिक सैलानी। झर नदी कूल के चल नरसल, झर उमड़ा हुआ नदी का जल। ज्यों क्वारपने की केंचुल में, यौवन की गति उद्दाम प्रबल। झर दूर आड़ में झुरमुट की, चातक की करुण कथा बिखरी। चमकी टटीहरी की गुहार, झाऊ की सांसों में सिहरी। मिलकर सहसा सहमी ठिठकी ये चकित मृगी की आँखड़ियाँ। झर सहसा दर्शन से झंकृत इस अल्हड़ मानस की कड़ियाँ। झर अंतरिक्ष की कौली भर, मति आया सा भूरा पानी। थिगलियाँ भरे छीजे आंचल सी, ज्यों त्यों बिछी धराधानी। हम कुंज कुंज यमुना तीरे, कर गूंथ गूंथ धीरे धीरे। बढ़ चले अटपटे पैरों से, छिन लता गुल्म छिन वानी रे। झर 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 द्रुत मंद्र स्वर, आए दल बल ले अभिमानी। ये मेघ साहसिक सैलानी। कंपित फरास की ध्वनि सरसर, कहती थी कौतुक से भरकर। पूर्वा पछवा हरकारों से कह देगा सब निर्मम होकर। 2 प्राणों का सलज्ज मरमर, औत्सुक्य सजग परशील नम्र। इन नभ के प्रहरी तारों से, ओ कह देते तो कह देते, पुलिनों के ओ नटखट फरास। ओ कह देते तो कह देते, पूर्वा पछवा के हरकारो। नभ के कौतुक कंपित तारो। हाँ कह देते तो कह देते, लहरों के ओ उच्छ्वसित हास। पर अब झर झर स्मृति शेफाली। पर अब झर झर स्मृति शेफाली। यह युग सरिका अप्रतिहत स्वर, झर झर। स्मृति के पत्ते सूखे, जीवन के अंधड़ में पिटते। मरुथल के रेणुक कण रूखे। झर जीवन की गति आनी जानी। उठती गिरती सूनी सांसें, लोचन अंतस प्यासे भूखे। अलमस्त चल दिए छलिया से, ये मेघ साहसिक सैलानी। ये मेघ साहसिक सैलानी। कौन खोले द्वार।
सचमुच के आए को कौन खोले द्वार, सचमुच के आए को कौन खोले द्वार, हाथ अवश नैन मुंदे हिये दिए पांवड़े पसार, सचमुच के आए को कौन खोले द्वार। तुम्ही लो सहास खोल, तुम्हारे दो अनबोल बोल गूंज उठे, थर थर अंतर में सहमे सांस, लुटे सब घाट बाट चौखटे किवार, मीरा 100 बार बिकी है गिरधर बेमोल, सचमुच के आए को कौन खोले द्वार। एक सन्नाटा बुनता हूँ। पहले मैं एक सन्नाटा बुनता हूँ, उसी के लिए स्वर तार चुनता हूँ। ताना ताना मजबूत चाहिए, कहाँ से मिलेगा, पर कोई है जो उसे बदल देगा, जो उसे रसों में बोर कर रंजित करेगा, तभी तो वह खिलेगा। मैं एक गाढ़े का तार उठाता हूँ, मैं तो मरण से बंधा हूँ, पर किसी के और इसी तार के सहारे काल से पार पाता हूँ। फिर बाना, पर रंग क्या मेरी पसंद के हैं, अभिप्राय भी क्या मेरे छंद के हैं। पाता हूँ कि मेरा मन ही तो गिर्री है, डोरा है, इधर से उधर उधर से इधर, हाथ मेरा काम करता है, नक्शा किसी और का उभरता है। यूं बुन जाता है जाल सन्नाटे का, और मुझमें कुछ है कि उससे घिर जाता हूँ। सच मानिए मैं नहीं है वह, क्योंकि मैं जब पहचानता हूँ तब अपने को उस जाल के बाहर पाता हूँ। फिर कुछ बंधता है जो मैं न हूँ पर मेरा है, वही कल्पक है। जिसका कहा भीतर कहीं सुनता हूँ, तो तू क्या कवि है, क्यों और शब्द जोड़ना चाहता है, कविता तो ये रखी है। हाँ तो वही मेरी सखी है, मेरी सगी है, जिसके लिए फिर दूसरा सन्नाटा मैं बुनता हूँ। सागर मुद्रा। आकाश बदलाया, धूमायित भवें कसता हुआ झुक आया। सागर सहसा सिमटा, अपनी ही सत्ता के भार से सत्वमान प्रतिच्छायित भीतर को खिंच आया। फिर सूरज निकला, रुपहली मेघ जाली से छनती हुई धूप किरणें लहरियों पर मचलती हुई बिछलती हुई इठलाईं। तब फिर वह मानो सिमट गई अपने भीतर को, दीठ खोई सी, सत्ता निजता भूली सोई सी। लून लदी भींजी बयार से मेरी आंखें कसमसाईं। मैंने हाथ उठाया कि मेरे अनजाने उसके केशों के धूप मजे सोने का गीला जाल मेरे चारों ओर सहसा कस आया। 2 सागर की लहरों के बीच से वह बाहें बढ़ाए हुए मेरी ओर दौड़ती हुई आती हुई पुकारती हुई बोली, तुम सागर क्यों नहीं हो। मेरी आंखों में जो प्रश्न उभर आया, अपनी फहरती हुई लटों के बीच से वह पलकें उठाए हुए उसे न नकारती हुई, पर अपने उत्तर से मानो मुझे फिर से ललकारती हुई, अपने में सिमटती हुई बोली, देखो ना, सागर बड़ा है, चौड़ा है, जहां तक दीठ जाती है फैला है। मुझे घेरता है, धरता है, सहता है, धारता है, भरता है, लहरों से सहलाता है, दुलराता है, झुमाता झुलाता है, और फिर भी निर्बंध मुक्त रखता है, मुक्त करता है, मुक्त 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 करता है। मैं जवाब के लिए कुछ शब्द जुटा सकूं, संवार सकूं, या वह न बने तो राग बंधों का ही न्योछावर लुटा सकूं, इससे पहले ही वह फिर हंसती हुई, मुड़ती हुई, डोलती हुई, उड़ती हुई सागर की लहरों के बीच पहुंच गई। 3 रेती में 4 टूटी पर संवारी हुई सीपियां।
एक ढहा हुआ बालू का धरहरा, खारे पानी से मंजी हुई चैली का दंड जिस पर नारंगी के छिलके की कतरन का फरहरा, जहां तहां बच्चों की पैर छाप की कैरियां, खाली बोतलें 2 अदद, दफ्ती की तश्तरियां फकत 3, कुछ टुकड़े रोटी के, पनीर के, कुछ टमाटर के छिलके, गुड़ी मुड़ी कागज, बालू में अधदबी पन्नी, कुछ रुपहली कुछ रंगीन, जहां तहां आसपास कागज के कुचले हुए गिलास। बार बार हम आते हैं और रेती में लिख जाते हैं अपने सुख चैन की कहानी, प्यार में दिए हुए वचन या निहोरे पर किए हुए सैर के इरादे। बार बार रेती पर हंसियां, किलकारियां, कुनबे, फुर्सत, उत्सव, जयंतियां, सगाइयां, दोस्तियां, यारियां, दुनियादारियां। बार बार रेती को सांचे में भरते हैं, रेती में अपना निजी कचरा मिलाते हैं, छाप छोड़ चले जाते हैं, जिसे बार बार सागर धोता है, आंधी मांझती है, लहरें लीपती हैं, सूरज सुखाता है, समीरण संवार कर कहीं बह जाता है और फिर सागर रह जाता है। तरंग अंगुलियों पर गिनता मानव के अद्भुत उद्यम, सन की सपने, स्वैरचारिणी चिंता। 4 सागर पर उदास एक छाया घिरती रही, मेरे मन में वही एक प्यास तिरती रही, लहर पर लहर पर लहर। कहीं राह कोई दिखी नहीं, बीत गया पहर, फिर दीठ वहीं ठहर गई जहां गांठ थी, जो खोलनी ही तो हमने चाही नहीं, सीखी नहीं। छा गया अंधेरा, फिर जल, फिर समीर, फिर ललक जो धुंधला रही थी, चिनगारियां विगिरती रही। पांच कोहरा उमड़ आया, हम उसमें खो गए, सागर अनदेखा गरजता रहा। फिर हम उमड़े, सागर अनसुना बरसता रहा, कोहरा हम में खो गया, सब कुछ हम में खो गया, हम भी हम में खो गए। सागर कोहरा हम, कोहरा सागर शम। 6 सागर के किनारे हम सीपियां पत्थर बटोरते रहे, सागर उन्हें बार बार लहर से डुलाता रहा, धोता रहा। फिर एक बड़ी तरंग आई, सीपियां कुछ तोड़ गई, कुछ रेत में दबा गई, पत्थर पछाड़ के साथ बह गए। हम अपने गीले पहुंचे निचोड़ते रह गए, मन रोता रहा। फिर देर के बाद हमने कहा, पर रोना क्यों? हमने क्या सागर को इतना कुछ नहीं दिया? भोर, सांझ, सूरज चांद के उदय अस्त, शुक्र तारे की थिर और स्वाति की कंपती जगमगाहट, दूर की बिजली की चदरीली चांदनी, उमस, उदासियां, धुंध, लहरों में से सनसनाती आती आंधी, काजल पुती रात में नाव के साथ साथ सारे संसार की डगमगाहट, यह सब क्या हमने नहीं दिया? लंबी यात्रा में गांव घर की यादें, सरसों का फूलना, हिरनों की कूद, छिन चपल छिन अधर में टंकी सी, चीलों की उड़ान, चिरौटों कौवों की ढिठाइयां, सारसों की ध्यान मुद्रा, बदलाए ताल के शीशे पर अंकी सी, बन तुलसी की तीखी गंध, ताजे लीपे आंगनों में गोइठों पर देर तक गरमाए गए दूध की धुईली बास, जेठ की गोधूली की घुटन में कोयल की कूक, मेड़ों पर चली जाती छायाएं, खेतों में लौटती भटकती हुई ताने, गोचर में खंजरों की दौड़,
पीपल तले छोटे दिवले की मनौती सी ही डरी सहमी लौ, ये सब भी क्या हमने नहीं दी? जो पाया दिया, देखा दिया, आशाएं, अहंकार, विनतियां, बड़बोलियां, ईर्षाएं, प्यार, दर्द, भूलें, अकुलाहटें, सभी तो दिए। जो भोगा दिया, जो नहीं भोगा वह भी दिया, जो संजोया दिया, जो खोया दिया। इतना ही तो बाकी था कि कह सकें जो बताया वह भी दिया, कि अपने को देख सकें, अपने से अलग होकर अपनी इयत्ता माप सकें और सह सकें। 7 वहां एक चट्टान है। सागर उमड़कर उससे टकराता है, पछाड़ खाता है, लौट जाता है। फिर नया ज्वार भरता है, सागर फिर आता है। न कहीं अंत है, न कोई समाधान है, न जीत है, न हार है। केवल परस्परता के तनावों का एक अविराम व्यापार है। और इसमें हमें एक भव्यता का बोध है, एक तृप्ति है, अहम की तुष्टि है, विस्तार है, विराट सौंदर्य की पहचान है। और यहाँ यह तुम हो, यह मेरी वासना है, आवेग, निर्व्यतिरेक, निरंतराल, खोज का एक अंतहीन संग्राम। यही क्या प्यार है? यूं मत छोड़ दो मुझे सागर, कहीं मुझे तोड़ दो सागर, कहीं मुझे तोड़ दो। मेरी दीठ को और मेरे हिये को, मेरी वासना को और मेरे मन को, मेरे कर्म को और मेरे मर्म को, मेरे चाहे को और मेरे जिए को, मुझको और मुझको और मुझको कहीं मुझसे जोड़ दो। यूं मत छोड़ दो मुझे सागर, यूं मत छोड़ दो। 10 हाँ, लेकिन तुम्हारा अविराम आंदोलन शांति है, ध्रुव आस्था है, सनातन की ललकार है, जबकि धरती की एक रूप निश्चलता जड़ता में उस सबका निरंतर हाहाकार है जो मर जाएगा, जो बिना कुछ पाए, बिना जाने, अपने को बिना पहचाने बिखर जाएगा। 11 सोच की नावों पर चले गए हम दूर कहीं, किनारे के दिए झलमलाने लगे। फिर वहां कहीं खुले समुद्र में हम जागे, तो दूर नहीं थी दूर उतनी, चले ही अलग अलग हम आए थे, लाए थे अलग अलग मांगे। तब वहां सुनहली तरंगों पर हचकोले हम खाने लगे। ओह, एक ही समुद्र पर एक ही समीर से सिहरते कौन एक राग ही हमारे हिये गाने लगे। 12 लहर पर लहर पर लहर पर लहर। सागर, क्या तुम जानते हो कि तुम क्या कहना चाहते हो? टकराहट, टकराहट, टकराहट। पर तुम तुमसे नहीं टकराते, कुछ ही तुमसे टकराता है और टूट जाता है, जिसे तुमने नहीं तोड़ा। सागर पर पक्षी ऊपर ही ऊपर उड़ जाते हैं, सागर पर मछलियां नीचे ही नीचे तैरती हैं, नावें, जहाज पर वे सतह को ही चीरते हुए चले जाते हैं, वह भी घाट से घाट तक। सागर देश और देश और देश, लहराता देश, काल और काल और काल, उमड़ता काल। कहाँ है तुम्हारी पहचान सागर, कहाँ? जहां धरा और आकाश मिलते हैं, जहां देश और काल, जहां सागर तल की मछली छटपटाकर उछलकर वायु मांगती है, जहां आकाश का पंछी सनसनाता गिरकर नीर को चीरता है, जहां नौका पतवार खोकर पलटकर तल की ओर डूबने लगती है, वहां तब
देश और काल और अस्ति के उस हृदय सन्निपात की धार पर तुम्हारी पहचान कौंधती है और लय हो जाती है कि तुम प्राण हो, कि तुम अन्न हो, कि तुम मृत्यु हो, कि तुम होते हो तो खो जाते हो, क्योंकि हम खोते हैं तो होते हैं। लहर पर लहर पर लहर पर लहर। सागर, तुम कुछ कहना नहीं चाहते, तुम होना चाहते हो। हर लहर टकराई और टूट गई, लहर पर लहर पर लहर। अंत नहीं, अंत नहीं, अंत नहीं। चट्टान सहती रही, रहती रही, फिर ढही तो निश्शेष, निश्शेष, निश्शेष। लहर पर लहर पर लहर। लहर पर लहर पर लहर। कहाँ है वह संगीत जिसके लिए प्रजापति की वीणा कांपी? वह अमृत जिसके लिए सुरों असुरों ने तुझे मथा? चुक गई क्या पुराण की रूप कथा? तू क्या सदा से केवल भाप से जमता हुआ जल का कोश रहा? तू क्या अग्नि की, रत्नों की, सुखों की, प्रकाश के रहस्यों की खनि, देवत्व की योनि कभी न था, न था? लहर पर लहर पर लहर पर लहर। रात होगी जब तूफान तुझे मथेगा, जब ऊपर और नीचे, ठोस और तरल और वायव, आग और पानी, बनने और मिटने के भेद लय हो जाएंगे। तो क्या हुआ? वही तो अस्ति है। तूफान ने मुझे भी मथा है और वह लय मैंने भी पहचानी है। छोटी ही है पर सागर मेरी भी एक कहानी है। सागर को प्रेम करना मरण की प्रच्छन्न कामना है। तो क्या? मरण अनिवार्य है, प्रेम स्वच्छंद वरण है। प्रच्छन्न ही सही सागर, मुझे कोई लज्जा नहीं, न अपने रहस्य की, न अपनी स्वच्छंदता की। आ तू दोनों का साझा कर, लहर पर लहर पर लहर पर लहर। 13। ओ सागर, ओ मेरी धमनियों की आग, मेरे लहू के स्पंदित राज रोग। सागर, ओ महाकाल, ओ जीवन, दिग्विहीन आगम, प्रत्यागम निरायाम, द्वारहीन निर्गमन। सागर, ओ जीवन लय, ओ स्पंद। ओ सदा सुने जाते मौन, ओ कभी न सुने गए विराट विस्फोट निश्शेष। ओ मेघ, ओ ज्वार, ओ बीज, ओ निराग, ओ रावण, ओ कीट दंश। ओ रविचुंबी गरुड़, ओ हारिल, ओ आंगन के नृत्यरत मयूर। ओ अहल्या के राम, ओ सागर, लहर पर लहर पर लहर पर लहर। 14। सागर, ओ आदिम रस जिसमें समस्त रूपाकार अपने को रचते हैं, जिसमें जीवन आकार लेता है, बढ़ता है, बदलता है। ओ सागर, काल धाराओं के संगम, काल बाष्प के उत्स, काल मेघ के लीलाकाश, काल विस्फोट की प्रयोग भूमि। सागर, ओ जीव द्रव, वज्रवक्ष, ओ शिलित श्राव, ओ माधव, आदिम जीवन कर्दम, ओ आलोक कमल। ओ सागर, ओ अंकुर के स्फुरण, विकसन के उन्मेष, फलने के प्रतिफल। ओ मरने के मरण, मृत्यु के काल, बीज के बीज, चकित विकिरण, आंदोल अचंचल। सागर, ओ सागर, आदिम रस, लहर पर लहर पर लहर पर लहर। नाच। एक तनी हुई रस्सी है जिस पर मैं नाचता हूं। जिस तनी हुई रस्सी पर मैं नाचता हूं वह दो खंभों के बीच है।
रस्सी पर मैं जो नाचता हूं वह एक खंबे से दूसरे खंबे तक का नाच है। दो खंभों के बीच जिस तनी हुई रस्सी पर मैं नाचता हूं उस पर तीखी रोशनी पड़ती है जिसमें लोग मेरा नाच देखते हैं। न मुझे देखते हैं जो नाचता है, न रस्सी को जिस पर मैं नाचता हूं, न खंभों को जिस पर रस्सी तनी है, न रोशनी को ही जिसमें नाच दिखता है। लोग सिर्फ नाच देखते हैं। पर मैं जो नाचता हूं, जो जिस रस्सी पर नाचता हूं, जो जिन खंभों के बीच है जिस पर जो रोशनी पड़ती है, उस रोशनी में, उन खंभों के बीच, उस रस्सी पर असल में मैं नाचता नहीं हूं। मैं केवल उस खंबे से इस खंबे तक दौड़ता हूं कि इस या उस खंबे से रस्सी खोल दूं, कि तनाव चुके और ढील में मुझे छुट्टी हो जाए। पर तनाव ढीलता नहीं और मैं इस खंबे से उस खंबे तक दौड़ता हूं, पर तनाव वैसा ही बना रहता है। सब कुछ वैसा ही बना रहता है और वही मेरा नाच है जिसे सब देखते हैं। मुझे नहीं, रस्सी को नहीं, खंबे नहीं, रोशनी नहीं, तनाव भी नहीं, देखते हैं नाच। जन्म दिवस। मैं मरूंगा सुखी क्योंकि तुमने जो जीवन दिया था। पिता कहलाते हो तो जीवन के तत्व 5 चाहे जैसे पुंजबद्ध हुए हों, श्रेय तो तुम्ही को होगा। तुमने जो जीवन दिया था उससे मैं निर्विकल्प खेला हूं, खुले हाथों उसे मैंने वारा है, धज्जियां उड़ाई हैं। तुम बड़े दाता हो, तुम्हारी देन मैंने नहीं सूम सी संजोई। मैंने नहीं जोड़ा कुछ थोड़ा भी, 5 ही थे तत्व मेरी गूदड़ी में, मैंने नहीं माना उन्हें लाल। चाहे यह जीवन का वरदान तुम नहीं देते बार बार, अरे मानव की योनि परम संयोग है। किंतु जब आए काल लोलुप विवर सा प्रलंब कर, खुली पाए प्राणों की मंजूषा, जामे 5 प्राण शून्य में बिखर, मैं भी दाता हूँ, विसर्ग महाप्राण है, मैं मरूंगा सुखी। किंतु नहीं धो रहा मैं पाटियां आभार की, उनके समक्ष दिया जिन्होंने बहुत कुछ, किंतु जो अपने को दाता नहीं मानते, नहीं जानते, अमुखर नारियां, धूल भरे शिशु, खग, ओस नमे फूल, गंध मिट्टी पर पहले अषाढ़ के अयाने वारी बिंदु की, कोटरों से झांकती गिलहरी, स्तब्ध लयबद्ध भौरा टंका सा अधर में, चांदनी में बसा हुआ कोहरा, पीली धूप शारदीय प्रात की, बाजरे की खेतों को फलांगती डार हिरनों की बरसात में। न तो हूँ मैं सबके समक्ष, बार बार मैं विनीत स्वर ऋण स्वीकारी हूँ, विनत हूँ, मैं मरूंगा सुखी, मैंने जीवन की धज्जियां उड़ाई हैं। मुझे आज हंसना चाहिए। एक दिन मैं राह के किनारे मरा पड़ा पाया जाऊंगा, तब मुड़ मुड़ कर साधिकार लोग पूछेंगे, हमें पहले क्यों नहीं बताया गया कि इसमें जान है। पर तब देर हो चुकी होगी, तब मैं हंस न सकूंगा। इसी बात को लेकर मुझे आज हंसना चाहिए। इतिहास का काम इतने से बन जाएगा कि एक था जो था अब नहीं है, पाया गया। पर मैं जो जिया, जो मैं जिया, जो रोया हंसा, जो मैंने पाया, जो किया, उसका क्या होगा? उसके लिए भी है एक नाम, आया गया। इस नाम को लेकर मुझे आज हंसना चाहिए। मेरे जैसे करोड़ों हैं जिनसे इतिहास का काम इसी तरह चलता है कि थे नहीं हैं।
उनका सुख दुख पाना खोना अर्थ नहीं रखता, केवल होना या अंततः न होना। वे नहीं जानते इतिहास या अर्थ, वे हंसते हैं और लेते हैं भगवान का नाम। इस बात को लेकर मुझे आज हंसना चाहिए। इसीलिए तो जिनका इतिहास होता है उनके देवता हंसते हुए नहीं होते, कैसे हंस सकते? और जिनके देवता हंसते हुए होते हैं उनका इतिहास नहीं होता, कैसे हो सकता? इसी बात को लेकर मुझे आज हंसना चाहिए। हंसती रहने देना। जब आवे दिन तब देह बुझे या टूटे, इन आँखों को हंसती रहने देना। हाथों ने बहुत अनर्थ किए, पग ठौर कुठौर चले, मन के आगे भी खोटे लक्ष्य रहे। वाणी ने जाने अनजाने 100 झूठ कहे, पर आँखों ने हार दुख अवसान मृत्यु का अंधकार भी देखा तो सच सच देखा। इस पार उन्हें जब आवे दिन ले जावे, पर उस पार उन्हें फिर भी आलोक कथा सच्ची कहने देना, अपलक हंसती रहने देना जब आवे दिन। नदी के द्वीप। हम नदी के द्वीप हैं, हम नदी के द्वीप हैं। हम नहीं कहते कि हमको छोड़कर स्रोतस्विनी बह जाए। वह हमें आकार देती है, हमारे कोण गलियां अंतरीप उभार सैकत कूल सब गोलाइयां उसकी गढ़ी हैं। माँ है वह, है इसी से हम बने हैं। किंतु हम हैं द्वीप, हम धारा नहीं हैं। स्थिर समर्पण है हमारा, हम सदा से द्वीप हैं स्रोतस्विनी के। किंतु हम बहते नहीं हैं, क्योंकि बहना रेत होना है। हम बहेंगे तो रहेंगे ही नहीं, पैर उखड़ेंगे प्लवन होगा, ढहेंगे सहेंगे बह जाएंगे। और फिर हम चूर्ण होकर भी कभी क्या धार बन सकते। रेत बनकर हम सलिल को तनिक गंदला ही करेंगे, अनुपयोगी ही बनाएंगे। द्वीप हैं हम, यह नहीं है शाप, यह अपनी नियति है। द्वीप हैं हम, यह नहीं है शाप, यह अपनी नियति है। हम नदी के पुत्र हैं, बैठे नदी के क्रोड़ में। वह बृहत भूखंड से हमको मिलाती है, और वह भूखंड अपना पितर है। नदी तुम बहती चलो, भूखंड से जो दाय हमको मिला है मिलता रहा है, मांझती संस्कार देती चलो। यदि ऐसा कभी हो तुम्हारे आह्लाद से या दूसरों के किसी स्वैराचार से अतिचार से, तुम बढ़ो प्लावन तुम्हारा घर घराता उठे। यह स्रोतस्विनी ही कर्मनाशा कीर्तिनाशा घोर काल प्रवाहिनी बन जाए, तो हमें स्वीकार है वह भी। उसी में रेत होकर फिर छनेंगे हम, जमेंगे हम, कहीं फिर पैर टेकेंगे, कहीं फिर भी खड़ा होगा नए व्यक्तित्व का आकार। मातः उसे फिर संस्कार तुम देना। जो पुल बनाएंगे। जो पुल बनाएंगे वे अनिवार्यतः पीछे रह जाएंगे। जो पुल बनाएंगे वे अनिवार्यतः पीछे रह जाएंगे। सेनाएं हो जाएंगी पार, मारे जाएंगे रावण, जयी होंगे राम। जो निर्माता रहे इतिहास में बंदर कहलाएंगे।
सांप। सांप, तुम सभ्य तो हुए नहीं, नगर में बसना भी तुम्हें नहीं आया। सांप, तुम सभ्य तो हुए नहीं, नगर में बसना भी तुम्हें नहीं आया। एक बात पूछूं, उत्तर दोगे? फिर कैसे सीखा डसना, विष कहां पाया? पंडित जी। अरे भैया, पंडित जी ने पोथी बंद कर दी है। पंडित जी ने चश्मा उतार दिया है। पंडित जी ने आंखें मूंद ली हैं। पंडित जी चुप से हो गए हैं। भैया, इस समय पंडित जी फकत आदमी हैं। यह दीप अकेला। यह दीप अकेला स्नेह भरा है, गर्व भरा मदमाता, पर इसको भी पंक्ति को दे दो। यह जन है गाता गीत, जिन्हें फिर और कौन गाएगा। पनडुब्बा ये मोती सच्चे, फिर कौन कृति लाएगा। यह समिधा ऐसी आग, हठीला विरला सुलगाएगा। यह अद्वितीय, यह मेरा, यह मैं स्वयं विसर्जित। यह दीप अकेला स्नेह भरा है, गर्व भरा मदमाता, पर इसको भी पंक्ति को दे दो। यह मधु है स्वयं काल की मौना का युग संचय। यह गोरस जीवन काम धेनु का अमृतपूत पय। यह अंकुर फोड़ धरा को, रवि को तकता निर्भय। यह प्रकृत स्वयंभू ब्रह्म अयुत, इसको भी शक्ति को दे दो। यह दीप अकेला स्नेह भरा है, गर्व भरा मदमाता, पर इसको भी पंक्ति को दे दो। यह वह विश्वास नहीं जो अपनी लघुता में भी कांपा। वह पीड़ा जिसकी गहराई को स्वयं उसी ने नापा। कुत्सा अपमान अवज्ञा के धुंधुआते कड़ुए तम में, यह सदा द्रवित चिरजागरूक अनुरक्त नेत्र उल्लंब बाहु, यह चिर अखंड अपनापा। जिज्ञासु प्रबुद्ध सदा श्रद्धामय, इसको भक्ति को दे दो। यह दीप अकेला स्नेह भरा है, गर्व भरा मदमाता, पर इसको भी पंक्ति को दे दो।